घर की छत पर भूल कर भी ना रखें। यह 3 चीजें, शास्त्रों के अनुसार इन 3 चीजों को घर की छत पर रखने से गरीबी मरते दम तक नहीं छोड़ेगी, हमेशा रहोगे कंगाल। चलिए जानते हैं कौन सी है वह 3 चीजें जिन्हें छत पर रखना अशुभ होता है। जानने से पहले हे माता रानी, जो भी कोई इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी परेशानी लिखकर इसे 3 दोस्तों में शेयर करें, उसके घर में अपार खुशियां भर देना। नंबर 1, घर की छत पर कबाड़ रखना। वास्तुशास्त्र में इसे अशुभ माना गया है। नंबर 2, घर की छत पर रद्दी पेपर और पुरानी किताबें रखना। यह गरीबी को आमंत्रित करता है। नंबर 3, घर की छत पर लगे पौधों को सूखने के बाद भी छोड़ देना।